भगवान सबको रोकते हैं। बेईमानी मत करना, हमें ईमानदारी से बताना जब तुम बुरा करना चाहते हो या चलते हो तो तुम्हारे अंदर आवाज आती है कि नहीं कि गलत है। सच्ची बताना, सबके हृदय में आती है। तो आपने उस भगवान की बात को कहाँ माना? भगवान बुरा करने से रोकते हैं, सबको रोकते हैं। ए गलत है मत करना, फंस जाओगे। लेकिन नहीं जी, बात बहुत धीमी आवाज होती है। आपको कभी सुनाई दी है? वो धीमी आवाज होती है भगवान। अगर वो बात मान लो तो ठीक हो जाएगा।